देखो दोस्तों, आज प्रेग्नेंट महिला की केला खाती रहती, तभी झगड़ू काका ने गैस छोड़ते हैं तो एक बोरिया पेट पर गिरता है। तभी प्रेग्नेंट महिला गुस्सा होकर पीछवाड़े पर बांस के गुल्ला से मारती है तो झगड़ू काका गिर पड़ जाते हैं। तभी प्रेग्नेंट महिला बोलती डॉक्टर के पास कॉल करने के लिए। तभी झगड़ू काका ने छोटे लाल डॉक्टर के पास कॉल करते हैं तो फोन उठाकर बंदर ने छोटे लाल डॉक्टर को देता है। तभी झगड़ू काका ने अपने पत्नी के बारे सब कुछ बतलाते हैं तो छोटे लाल डॉक्टर ने झटपट देसी कार में बैठते हैं और 80 के गियर डालते हैं और जाने लगते। तभी कुछ देर में चहुपते हैं तो प्रेग्नेंट महिला को देसी जुगाड़ लगाकर जैसे ही खींचते हैं तो रस्सी टूट जाती। तभी तीनों ने गिर पड़ जाते। तभी कुछ देर बाद छोटे डॉक्टर के खोपड़ी में पतीला फंस जाता है तो नर्स और झगड़ू काका को हड्डी फंसकी तो और फोड़ देता है। दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब कर दो यार।